मध्य प्रदेश में जहरीले कफ सिरप से बच्चों की मौतों के बाद आखिरकार मोहन यादव के प्रशासन की नींद टूट ही गई। फूड एंड ड्रग्स एडमिनिस्ट्रेशन की टीम ने भोपाल के दवा बाजारों में छापेमारी की। जगह जगह जहरीले कोल्ड ड्रिंक सिरप की चेकिंग की जा रही है। मध्य प्रदेश फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन की हालिया जांच रिपोर्ट में 19 दवाओं के सैंपल लिए गए थे, जिनमें से 3 कफ सिरप मानकों पर खरे नहीं उतरे थे, जिनमें कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप, रेस्पीफ्रेस टीआर सिरप, रीलाइफ कफ सिरप हैं। अब ड्रग विभाग की टीम जागी है और उसके बाद देखिए लगातार ये छापेमारी की कार्रवाई हो रही है। वो जो गुजरात की 2 कंपनियां जो कफ सिरप बनाती हैं जिनमें डायथिलीन ग्लाइकोल की मात्रा अधिक है, उन पर भी अब कार्रवाई हो रही है। इन तीनों ही सिरप में खतरनाक केमिकल की मात्रा तय मानकों से ज्यादा पाई गई थी, जिससे एमपी में अब तक 19 बच्चों की मौत हो चुकी है। हम पूरे प्रदेश में विशेष अभियान चलाया जा रहा है। सारे इंस्पेक्टर दिन और रात काम कर रहे हैं और जहाँ भी माल जैसा भी उपलब्ध है उसको सबको फ्रीज किया जा रहा है और सैंपल करने की कार्रवाई की जा रही है। इसी कंपनी का माल ही अमानक हुआ है। बैच नंबर अलग है, पर हम एहतियात के तौर पर इसका भी नमूना ले रहे हैं, उनको माल को फ्रीज कर रहे हैं। मध्य प्रदेश के खंडवा में भी मेडिकल स्टोर पर ताबड़तोड़ छापेमारी हुई। यहाँ ड्रग्स विभाग के अधिकारियों ने 12 मेडिकल स्टोर्स और कई गोदामों को खंगाला। खंडवा ड्रग्स विभाग की तरफ से मेडिकल स्टोर्स को निर्देश दिए गए हैं कि कोई भी मेडिकल स्टोर प्रतिबंधित दवाओं की बिक्री नहीं करेगा। प्रतिबंधित कफ सिरप को लेकर कोई सूचना मिलती है तो विभाग को सूचित करने का निर्देश दिया गया है। ये भी निर्देश दिया गया है कि कोई भी कफ सिरप बिना डॉक्टर की पर्ची के ना बेचे जाएं। कार्यालय खाद्य मौद्रिक प्रशासन आयुक्त के यहाँ से निर्देश प्राप्त हुए थे कि ये जो दोनों औषधियाँ हैं किसी भी मेडिकल स्टोर पे उपलब्ध नहीं होनी चाहिए, क्योंकि छिंदवाड़ा जिला में इनके सेवन से जो है बच्चों की मौत हुई है। लोग रैंडम और आकस्मिक निरीक्षण कर रहे हैं मेडिकल स्टोर्स पे। कफ सिरप बनाने वाली गुजरात की 2 कंपनियों के सैंपल भी जांच में मानकों पर खरे नहीं उतरे। अहमदाबाद की रेडनॉक्स फार्मा लिमिटेड और सुरेंद्र नगर की शेप फार्मा कंपनी में बने कफ सिरप की सप्लाई एमपी में हुई थी। गुजरात में बने रीलाइफ कफ सिरप में जहरीला केमिकल 0.616% मिला था। इसी तरह रेस्पीफ्रेस टीआर में 1.342% डीईजी पाया गया था, जो तय मानक से 0.1% से ज्यादा है। वो दोनों कंपनी को प्रतिबंधित किया गया है और ऑन द काउंटर जितनी भी ये इस कंपनी की दवाएं जो अभी सेल हो रही है उसको रिकॉल करने के लिए आदेश दे दी गए। मध्य प्रदेश में ड्रग्स विभाग अब तक जगह जगह छापेमारी कर रहा है, ताकि मार्केट में मौजूद इन दवाओं को तुरंत हटाया जा सके और बच्चों की जान बचाई जा सके। मध्य प्रदेश में जहरीले कफ सिरप से बच्चों की मौतों के बाद आखिरकार मोहन यादव के प्रशासन की नींद टूट ही गई। फूड एंड ड्रग्स एडमिनिस्ट्रेशन की टीम ने भोपाल के दवा बाजारों में छापेमारी की। जगह जगह जहरीले कोल्ड ड्रिंक सिरप की चेकिंग की जा रही है। मध्य प्रदेश फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन की हालिया जांच रिपोर्ट में 19 दवाओं के सैंपल लिए गए थे, जिनमें से 3 कफ सिरप मानकों पर खरे नहीं उतरे थे, जिनमें कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप, रेस्पीफ्रेस टीआर सिरप, रीलाइफ कफ सिरप हैं। अब ड्रग विभाग की टीम जागी है और उसके बाद देखिए लगातार ये छापेमारी की कार्रवाई हो रही है। वो जो गुजरात की 2 कंपनियां जो कफ सिरप बनाती हैं जिनमें डायथिलीन ग्लाइकोल की मात्रा अधिक है, उन पर भी अब कार्रवाई हो रही है। इन तीनों ही सिरप में खतरनाक केमिकल की मात्रा तय मानकों से ज्यादा पाई गई थी, जिससे एमपी में अब तक 19 बच्चों की मौत हो चुकी है। हम पूरे प्रदेश में विशेष अभियान चलाया जा रहा है। सारे इंस्पेक्टर दिन और रात काम कर रहे हैं और जहाँ भी माल जैसा भी उपलब्ध है उसको सबको फ्रीज किया जा रहा है और सैंपल करने की कार्रवाई की जा रही है। इसी कंपनी का माल ही अमानक हुआ है। बैच नंबर अलग है, पर हम एहतियात के तौर पर इसका भी नमूना ले रहे हैं, उनको माल को फ्रीज कर रहे हैं।
मध्य प्रदेश के खंडवा में भी मेडिकल स्टोर पर ताबड़तोड़ छापेमारी हुई। यहाँ ड्रग्स विभाग के अधिकारियों ने 12 मेडिकल स्टोर्स और कई गोदामों को खंगाला। खंडवा ड्रग्स विभाग की तरफ से मेडिकल स्टोर्स को निर्देश दिए गए हैं कि कोई भी मेडिकल स्टोर प्रतिबंधित दवाओं की बिक्री नहीं करेगा। प्रतिबंधित कफ सिरप को लेकर कोई सूचना मिलती है तो विभाग को सूचित करने का निर्देश दिया गया है। ये भी निर्देश दिया गया है कि कोई भी कफ सिरप बिना डॉक्टर की पर्ची के ना बेचे जाएं। कार्यालय खाद्य मौद्य प्रशासन आयुक्त के यहाँ से निर्देश प्राप्त हुए थे कि ये जो दोनों औषधियाँ हैं ये किसी भी मेडिकल स्टोर पे उपलब्ध नहीं होनी चाहिए, क्योंकि छिंदवाड़ा जिला में इनके सेवन से जो है बच्चों की मौत हुई है। लोग रैंडम और आकस्मिक निरीक्षण कर रहे हैं मेडिकल स्टोर्स पे। कफ सिरप बनाने वाली गुजरात की 2 कंपनियों के सैंपल भी जांच में मानकों पर खरे नहीं उतरे। अहमदाबाद की रेडनॉक्स फार्मा लिमिटेड और सुरेंद्र नगर की शेप फार्मा कंपनी में बने कफ सिरप की सप्लाई एमपी में हुई थी। गुजरात में बने री लाइफ कफ सिरप में जहरीला केमिकल 0.616% मिला था। इसी तरह रेस्पी फ्रेश टीआर में 1.342% डीईजी पाया गया था, जो तय मानक से 0.1% से ज्यादा है। वो दोनों कंपनी को प्रतिबंधित किया गया है और ऑन द काउंटर जितनी भी ये इस कंपनी की दवाएं जो अभी सेल हो रही है उसको रिकॉल करने के लिए आदेश दे दी गई है। मध्य प्रदेश में ड्रग्स विभाग अब तक जगह जगह छापेमारी कर रहा है ताकि मार्केट में मौजूद इन दवाओं को तुरंत हटाया जा सके और बच्चों की जान बचाई जा सके। मध्य प्रदेश में जहरीले कफ सिरप से बच्चों की मौतों के बाद आखिरकार मोहन यादव के प्रशासन की नींद टूट ही गई। फूड एंड ड्रग्स एडमिनिस्ट्रेशन की टीम ने भोपाल के दवा बाजारों में छापेमारी की। जगह जगह जहरीले कोल्ड ड्रिंक सिरप की चेकिंग की जा रही है। मध्य प्रदेश फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन की हालिया जांच रिपोर्ट में 19 दवाओं के सैंपल लिए गए थे, जिनमें से 3 कफ सिरप मानकों पर खरे नहीं उतरे थे, जिनमें कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप, रेस्पी फ्रेश टीआर सिरप, री लाइफ कफ सिरप हैं। अब ड्रग विभाग की टीम जागी है और उसके बाद देखिए लगातार ये छापेमारी की कार्रवाई हो रही है। वो जो गुजरात की 2 कंपनियां जो कफ सिरप बनाती हैं जिनमें डायथिलीन ग्लाइकोल की मात्रा अधिक है, उन पर भी अब कार्रवाई हो रही है। इन तीनों ही सिरप में खतरनाक केमिकल की मात्रा तय मानकों से ज्यादा पाई गई थी, जिससे एमपी में अब तक 19 बच्चों की मौत हो चुकी है। हम पूरे प्रदेश में विशेष अभियान चलाया जा रहा है। सारे इंस्पेक्टर दिन और रात काम कर रहे हैं और जहाँ भी माल जैसा भी उपलब्ध है उसको सबको फ्रीज किया जा रहा है और सैंपल करने की कार्रवाई की जा रही है। इसी कंपनी का माल ही अमानक हुआ है, बैच नंबर अलग है, पर हम एहतियात के तौर पर इसका भी नमूना ले रहे हैं, उनको माल को फ्रीज कर रहे हैं। मध्य प्रदेश के खंडवा में भी मेडिकल स्टोर पर ताबड़तोड़ छापेमारी हुई। यहाँ ड्रग्स विभाग के अधिकारियों ने 12 मेडिकल स्टोर्स और कई गोदामों को खंगाला। खंडवा ड्रग्स विभाग की तरफ से मेडिकल स्टोर्स को निर्देश दिए गए हैं कि कोई भी मेडिकल स्टोर प्रतिबंधित दवाओं की बिक्री नहीं करेगा। प्रतिबंधित कफ सिरप को लेकर कोई सूचना मिलती है तो विभाग को सूचित करने का निर्देश दिया गया है। ये भी निर्देश दिया गया है कि कोई भी कफ सिरप बिना डॉक्टर की पर्ची के ना बेचे जाएं। कार्यालय खाद्य मौद्य प्रशासन आयुक्त के यहाँ से निर्देश प्राप्त हुए थे कि ये जो दोनों औषधियाँ हैं ये किसी भी मेडिकल स्टोर पे उपलब्ध नहीं होनी चाहिए, क्योंकि छिंदवाड़ा जिला में इनके सेवन से जो है बच्चों की मौत हुई है। लोग रैंडम और आकस्मिक निरीक्षण कर रहे हैं मेडिकल स्टोर्स पे। कफ सिरप बनाने वाली गुजरात की 2 कंपनियों के सैंपल भी जांच में मानकों पर खरे नहीं उतरे। अहमदाबाद की रेडनॉक्स फार्मा लिमिटेड और सुरेंद्र नगर की शेप फार्मा कंपनी में बने कफ सिरप की सप्लाई एमपी में हुई थी। गुजरात में बने री लाइफ कफ सिरप में जहरीला केमिकल 0.616% मिला था। इसी तरह रेस्पी फ्रेश टीआर में 1.342% डीईजी पाया गया था, जो तय मानक से 0.1% से ज्यादा है। वो दोनों कंपनी को प्रतिबंधित किया गया है और ऑन द काउंटर जितनी भी ये इस कंपनी की दवाएं जो अभी सेल हो रही है उसको रिकॉल करने के लिए आदेश दे दी गई है। मध्य प्रदेश में ड्रग्स विभाग अब तक जगह जगह छापेमारी कर रहा है ताकि मार्केट में मौजूद इन दवाओं को तुरंत हटाया जा सके और बच्चों की जान बचाई जा सके।
मध्य प्रदेश में जहरीले कफ सिरप से बच्चों की मौतों के बाद आखिरकार मोहन यादव के प्रशासन की नींद टूट ही गई। फूड एंड ड्रग्स एडमिनिस्ट्रेशन की टीम ने भोपाल के दवा बाजारों में छापेमारी की। जगह जगह जहरीले कोल्ड ड्रिंक सिरप की चेकिंग की जा रही है। मध्य प्रदेश फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन की हालिया जांच रिपोर्ट में 19 दवाओं के सैंपल लिए गए थे, जिनमें से 3 कफ सिरप मानकों पर खरे नहीं उतरे थे, जिनमें कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप, रेस्पीफ्रेस टीआर सिरप, री-लाइफ कफ सिरप हैं। अब ड्रग विभाग की टीम जागी है और उसके बाद देखिए लगातार ये छापेमारी की कार्रवाई हो रही है। वो जो गुजरात की 2 कंपनियां जो कफ सिरप बनाती हैं जिनमें डायथिलीन ग्लाइकोल की मात्रा अधिक है, उन पर भी अब कार्रवाई हो रही है। इन तीनों ही सिरप में खतरनाक केमिकल की मात्रा तय मानकों से ज्यादा पाई गई थी, जिससे एमपी में अब तक 19 बच्चों की मौत हो चुकी है। हम पूरे प्रदेश में विशेष अभियान चलाया जा रहा है। सारे इंस्पेक्टर दिन और रात काम कर रहे हैं और जहाँ जहाँ भी माल जैसा भी उपलब्ध है उसको सबको फ्रीज किया जा रहा है और सैंपल करने की कार्रवाई की जा रही है। इसी कंपनी का माल ही अमानक हुआ है, बैच नंबर अलग है, पर हम एहतियात के तौर पर इसका भी नमूना ले रहे हैं, उनको माल को फ्रीज कर रहे हैं। मध्य प्रदेश के खंडवा में भी मेडिकल स्टोर पर ताबड़तोड़ छापेमारी हुई। यहाँ ड्रग्स विभाग के अधिकारियों ने 12 मेडिकल स्टोर्स और कई गोदामों को खंगाला। खंडवा ड्रग्स विभाग की तरफ से मेडिकल स्टोर्स को निर्देश दिए गए हैं कि कोई भी मेडिकल स्टोर प्रतिबंधित दवाओं की बिक्री नहीं करेगा। प्रतिबंधित कफ सिरप को लेकर कोई सूचना मिलती है तो विभाग को सूचित करने का निर्देश दिया गया है। ये भी निर्देश दिया गया है कि कोई भी कफ सिरप बिना डॉक्टर की पर्ची के ना बेचे जाएं। कार्यालय खाद्य मौद्रिक प्रशासन आयुक्त के यहाँ से निर्देश प्राप्त हुए थे कि ये जो दोनों औषधियाँ हैं ये किसी भी मेडिकल स्टोर पे उपलब्ध नहीं होनी चाहिए, चूँकि छिंदवाड़ा जिला में इनके सेवन से जो है बच्चों की मौत हुई है। लोग रैंडम और आकस्मिक निरीक्षण कर रहे हैं मेडिकल स्टोर्स पे। कफ सिरप बनाने वाली गुजरात की 2 कंपनियों के सैंपल भी जांच में मानकों पर खरे नहीं उतरे। अहमदाबाद की रेडनॉक्स फार्मा लिमिटेड और सुरेंद्र नगर की शेप फार्मा कंपनी में बने कफ सिरप की सप्लाई एमपी में हुई थी। गुजरात में बने री-लाइफ कफ सिरप में जहरीला केमिकल 0.616% मिला था। इसी तरह रेस्पीफ्रेस टीआर में 1.342% डीईजी पाया गया था, जो तय मानक से 0.1% से ज्यादा है। वो दोनों कंपनी को प्रतिबंधित किया गया है और ऑन द काउंटर जितनी भी ये इस कंपनी की दवाएं जो अभी सेल हो रही है उसको रिकॉल करने के लिए आदेश दे दी गए। मध्य प्रदेश में ड्रग्स विभाग अब तक जगह जगह छापेमारी कर रहा है ताकि मार्केट में मौजूद इन दवाओं को तुरंत हटाया जा सके और बच्चों की जान बचाई जा सके।